हेलो गाइस, सलाम वालेकुम। और कैसे हो आप लोग। आज हम लोग का काम हो रहा है वेल्डिंग का। देख सकते हो वेल्डिंग का काम हो रहा है आज। वेल्डिंग का काम हो रहा है आज हम लोग का। ये रहा मशीन, वेल्डिंग का काम कर रहे हैं भाई। ये रहा हमारा